औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आजकल मौसम में चेंज आ गई है। रात को काफ़ी सर्दी हो जाती है और दिन में गर्मी होती है। ना समझ आती है कि ठंडा पानी पिया जाए या ना पिया जाए, ठंडी चीज़ें खाई जाएं या ना खाई जाएं। तो आजकल ये नज़ला ज़ुकाम ये आम तौर पे हो रहा है। ऐसे लग रहा है जैसे ये कोई वबाई सूरत इख्तियार कर गया। आज उसी का एक नुस्खा लेके मैं हाज़िर हुआ हूँ। असल में ये है कि हमारी फ़ज़ा इतनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। बड़े शहरों में यानी लाहौर में स्मोक इस वक्त अपने अरूज पे है और उसके असरात दूर तक। मैं हारूनाबाद से बोल रहा हूँ। हारूनाबाद में भी स्मोक होती है। सुबह सुबह नमाज के लिए जब निकलते हैं तो ऐसे होता है जैसे बहुत ज़्यादा धुआं फैला हुआ होता है और फिर वो दिन में भी सारा दिन रहता है। उसमें जब बंदा सांस लेता है तो यकीनन जब धुआं अंदर जाएगा, और धुआं भी ऐसा कि केमिकलों का धुआं, पता नहीं किस किस चीज़ से मिला हुआ वो धुआं है, वो ऐसे है जैसे जहरीला होता है। वो अंदर जाके गले को ख़राब करता है, रेशे का सबब बनता है, नज़ले का सबब बनता है और उससे फेफड़े भी मुतासर होते हैं। यकीन कीजिए ऐसे लग रहा है कि आइंदा 4 सालों में शायद हमारी जो आने वाली नस्ल है या हम में से जो लोग हैं, ये शायद सांस की बीमारी में ही सारे मुब्तला हो जाएंगे। क्योंकि ना तो इसका कोई तोड़ किया जा रहा है, ना कुछ सद्देबाब किया जा रहा है। सिर्फ टीवी की हद तक बयानात आ जाते हैं और ये हदायत होती हैं कि केयर करें। देखो, कोई एक बंदे का मसला हो तो वो केयर करे। इसमें मज़दूर भी शामिल हैं, इसमें आजर भी शामिल हैं, इसमें ताजर भी शामिल हैं, इसमें इस हवा में सांस लेने वाले अल्लाह की सारी मखलूक़ात हैं। कैसे कैसे परहेज़ कर सकता है? जो बंदा सारा दिन ईंटें उठाता है या जो रुई का काम करता है, मज़दूर है, गला मंडी में काम करता है, वो अपने आप को कैसे महफूज रख सकता है? वो कैसे सारा दिन मास्क में गुजार सकता है? तो वो जब सांस लेगा इस फ़ज़ा में यकीनन उसके फेफड़े मुतासर होंगे, उसका सारा सिस्टम ये ख़राब होता जाएगा और फिर वो ऐसा ऐसा पहले वो नज़ले का मरीज़ होगा। नज़ला भी ऐसा है जैसे इन्फ्लुएंज़ा होता है, उसके साथ बुखार भी होता है, गला भी ख़राब होता है और वजूद जो है वो साथ नहीं देता, बहुत कमज़ोरी महसूस करता है। यकीन कीजिए ऐसी अलामत आती हैं जैसे कोरोना की अलामत होती हैं। अल्लाह पाक उससे महफूज रखे सबको। यानी कुछ लोग तो यही समझते हैं शायद कोरोना की ये हालत। नहीं, ये कोरोना नहीं है, ये इन्फ्लुएंज़ा है, पुरानी बीमारी है और हर साल ही ये ऐसे होती है। जब मौसम चेंज हो रहा होता है, पहले इसकी शिद्दत नहीं होती थी। इस बीमारी में बहुत कम लोग इसमें गिरफ़्तार होते थे क्योंकि उस वक्त फ़ज़ा साफ़ थी, लोग खालिस फ़ज़ा में सांस लेते थे, खुराक अच्छी होती थी। आजकल सबसे जो बड़ी बात है, हमने ऐसी खुराकें अपना ली हैं, ऐसा अपने आप को बना लिया है कि हमारे अंदर वो जिसको वाइटल फोर्स कहते हैं, जो क़ुव्वत मुदाफ़अत कहलाती है, वो बिल्कुल ख़त्म होकर रह गई। हमारी मिसाल ऐसी बनती जा रही है जैसे ब्रॉयलर मुर्गी की। देखने में वो कितनी मोटी होती है, सेहतमंद होती है, लेकिन उसके अज़ा इतने नाजुक होते हैं कि बंदा ज़ोर से पकड़े तो उसकी टांगें हाथ में आ जाती। ऐसे ही आजकल बंदों के साथ हो रहा है। ना उनकी हड्डियां मजबूत हैं, ना उनके मैदे सही हैं, ना उनका दिमाग सही काम कर रहा है। दिमाग बल्कि ऐसे शैतानी कामों में लग गया है, ऐसी सोचों में लग गया है जो बिल्कुल सरासर नेगेटिव है। और नेगेटिव सोच हमेशा इंसान को नुकसान पहुंचाती है। वो एक मीठे जहर का काम करती है। और जब पॉजिटिव सोच होती है, हमेशा आपको फ़ायदा पहुंचाती है, आपको सुख देती है, आपको खुशी अता फरमाती है, आपके ज़हन को तरोताज़गी देती है। तो इतने सारे फैक्टर मिल गए हैं इस बीमारी को इकट्ठा करने के लिए।
हमें चाहिए हम अपने तौर पे इसकी बहुत ज़्यादा परहेज़ करें, मास्क पहने, गरारे करें, रात को गरारे अपने ऊपर मस्ट कर लें, और ये जो जिसको हम स्टीम कहते हैं, भाप लेना, चाहे वो मशीन से लें या पुराने कुदरती तरीके से जो किसी हम चीज़ में बर्तन में पानी उबाल लेते थे और उसकी भाप लेते थे, वो तरीका अपनाएं। लेकिन उस भाप में एक इजाफा कर लें, जब पानी उबर रहा हो उसमें 4 लौंग डाल लें और उसका ढक्कन बंद करके नीचे से आग बंद कर लें ताकि भाप अंदर इकट्ठी हो जाए। और फिर सर पे कोई कपड़ा ऐसे ओढ़ के उसको भाप लिया जाए, लेकिन थोड़ी थोड़ी भाप, ताकि चेहरा जल ना जाए। और फिर उसके बाद सर को अच्छी तरह लपेट के, गर्म कपड़े से लपेट के रात को सोना चाहिए। ये आजकल इससे बचने का बेहतरीन तरीका है। ये अगर पहले किया जाए तो इंशाल्लाह बीमारी से बचा जाएगा। अगर खुदा न खास्ता आप पे बीमारी ने अटैक कर दिया है तो फिर भी ये करें, ये उसकी बेहतरीन दवाई है। और इंशाल्लाह अगर शुरू में आप इसी से कंट्रोल कर लेंगे तो आपको दवाइयाँ खाने की ज़रूरत नहीं होगी। आपको ना देसी दवाइयों की ज़रूरत होगी ना वलैती दवाइयों की, जिनको अंग्रेज़ी दवाइयाँ हम कहते हैं, एलोपैथिक कहते हैं, वो उनसे हम बच सकते हैं। तो कोशिश कीजिए इन चीज़ों को अपनाइए। सुबह फ़ज़ा साफ़ होती है, उसमें लंबे लंबे सांस लेने चाहिए ताकि ऑक्सीजन जो है, जो कमी आ रही है जिस्म में, वो पूरी हो जाए। आजकल आपने देखा होगा एक दरख्त है कोनो, वो इतनी तेज़ी से हमने उगाया है अपने मुल्क में, हर जगह पे कोनो लगा दी है। अगर कहीं बाढ़ है तो कोनो, अगर कहीं साइकिल की ज़रूरत है तो कोनो। यकीन कीजिए उसके मतलब जो तहकीक मैंने पढ़ी है वो ऑक्सीजन की कमी करता है। हालांकि हर दरख्त, अल्लाह पाक ने एक ऑक्सीजन की फैक्ट्री बनाई हुई है, बल्कि हर दरख्त का एक एक पत्ता एक एक फैक्ट्री है। वो गंदी फ़ज़ाएँ अपने अंदर जज़ब करके ऑक्सीजन इंसान को मुहैया करता है। लेकिन ये जो दरख्त है ये इंतहाई नुकसानदेह है। मैं नहीं समझता क्यों गवर्नमेंट ने इसको इजाज़त दी है हमारे मुल्क में लाने की और उगाने की। इसलिए कोनों से हट के, अगर आपके घर में या घर के बाहर बाढ़ लगी हो या ये कहीं, उससे हट के आप लंबे लंबे सांस लें। ये फेफड़ों की एक एक्सरसाइज भी होगी और आपके जिस्म को वाफर ऑक्सीजन मुहैया हो जाएगी। तो अब आपको मैं इंशाअल्लाह ताला नुस्खा पेश करने वाला हूँ, उसको आप इस्तेमाल करें। अगर आप इस मर्ज़ में मुब्तला हैं, यानी इसमें नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और अगर सांस रुकता है, तो इन सब चीज़ों में इंशाअल्लाह ताला ये आपके लिए इंतहाई मुफीद होगा। स्क्रीन पे भी चीज़ें आ जाएंगी, आपने नोट करना है तो नोट भी कर लें। उस्तुगदू से एक बूटी होती है, वो 5 ग्राम लेनी है। दार चीनी का छोटा सा टुकड़ा 1 इंच लंबा, और सौंफ 5 ग्राम, बनफशा, गुल बनफशा 5 ग्राम, मगा लंबी लंबी होती हैं वो 1 सिर्फ लेनी है। तो इन सब को 3 कप पानी में रात को भिगो दें। सुबह उसको उन चीज़ों समेत उस पानी को उबाल लें। 2-3 उबाल आएँ तो चूल्हे से उतार लें और छान कर पुन कर रख लें। 1 कप सुबह पिएँ, 1 शाम को पिएँ। जिन लोगों को अल्लाह पाक ने चीनी खाने की इजाज़त दी है, मीठा खाने की इजाज़त दी हुई है, मेरी मुराद है शुगर नहीं है, वो इसमें शुगर डाल लें तो ये पिएँ। शहद का इस्तेमाल इसमें अगर किया जाए तो वो बहुत ही ज़्यादा मुफीद हो जाता है। तो 1 चम्मच शहद डाल के कप में ये सारी चीज़ों वाला जो कावा है वो पिएँ सुबह और शाम। इंशाअल्लाह ताला आप इस मूज़ी बीमारी से, जो आहिस्ता आहिस्ता सांस की बीमारी जिसको हम दमा कहते हैं, उसमें बंदे को मुब्तला कर देती है, उससे इंशाअल्लाह ताला आपको छुटकारा हासिल हो जाएगा और आप इंशाअल्लाह ताला सुख की ज़िंदगी गुजार सकेंगे। तसव्वुर करें जिस बंदे को सांस ही नहीं आएगा तो उसकी ज़िंदगी कितनी अजीरन होगी, वो कैसे सरवाइव कर सकता है। ठीक है, अल्लाह आपको खुशियाँ दे और खुशियाँ तकसीम करने वाला बनाए।
आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन।